Let us continue from where we left off yesterday. Do you remember the whole lesson jitna maine padhaya tha about acids and about indicators? Sab kuch yaad hai tum logo ko? Because aaj main quiz lene wala hu properly. Niharika, you are asking about next week or this weekend? So you remember what is acid, what are indicators, how they change color in different solutions, what are common acids, mineral acids, common bases. Is my voice breaking for anyone? No, sir. No, it's not breaking. Your network might be weak. I'm recording this. Then olfactory indicators, which change the smell. Then we learned more about acids in detail. Some organic acids. Then I taught you about two main important aspects, that is the concentration and strength of acids and the reason behind them. Physical properties of acid, which I discussed briefly. Acids have sour taste. Physical state of acid can be solids as well as liquids. Oxalic acids, boric acid are solids. Acetic acid, formic acid, sulfuric, nitric, etc. are liquids. Effect on indicators. We know effect on indicators on acids, of acids. And then electrical conductivity. They do conduct electricity, and I told you the reason why. Because of the presence of ions. And ions kaise bante hain? Kisi ko wo word yaad hai jisse ions bante hain? The process of formation of ions in acid, what is it known as? What is it called as? Ions kaise bante hain, uska process ka naam kya hai? Acids mein ions kaise bante hain, uske process ka naam kya hai? Maine kal bataya tha. D se shuru hota hai. नहीं, कौन से आयंस बनते हैं वो नहीं पूछा मैंने गीति का. हाउ आर द आयंस फॉर्म्ड इन एसिड्स? डी से नाम है. डिसोसिएशन. एग्जैक्टली, डिसोसिएशन. सो डिसोसिएशन की वजह से जो आयंस क्रिएट होते हैं, दोज आयंस आर रिस्पॉन्सिबल फॉर कंडक्टिंग इलेक्ट्रिसिटी. ठीक है, फिर रिएक्शन ऑफ मेटल्स मैंने तुम्हें बताया था एग्जांपल्स के साथ. मेटल्स के साथ जब भी एसिड रिएक्ट करते हैं, सो दे लिबरेट हाइड्रोजन गैस. ओके, हाइड्रोजन गैस का टेस्ट बताया था मैंने. हाइड्रोजन गैस रिलीजेस विद सम एफर्वेसेंस एंड इट बर्न्स विद अ पॉप साउंड. It is highly combustible. Then reaction of acids with metal carbonates and hydrogen carbonates. Yahan pe carbon dioxide release hota hai with water and metallic salt. This carbon dioxide is also tested. What is the test for carbon dioxide? Can anyone tell me quickly? The lime water test. Yes. Carbon dioxide when added to lime water, which is calcium hydroxide, it turns lime water milky. Why does it turn milky? Because of the production of calcium carbonate. And this calcium carbonate with water, if more carbon dioxide is added to it, then the milkiness disappears due to the production of calcium hydrogen carbonate, which is soluble in water. So we see that metal carbonates and metal hydrogen carbonates, they both liberate carbon dioxide.
they both liberate carbon dioxide. These are the examples. See, यहाँ पे examples देखो, तीन example दिए हुए हैं, sodium carbonate, calcium carbonate. यहाँ भी calcium carbonate है, but acids अलग अलग है. पहले दो में acids है hydrochloric acid, तीसरे में acid है sulfuric acid. So whenever the carbonates reacts with any kind of acid, they produce a salt and water and carbon dioxide. Whenever any metal hydrogen reacts with acid, it produces salt, water and carbon dioxide. ठीक है, ये एक पैटर्न हमने देखा था. उसके बाद मैंने बताया था रिएक्शन ऑफ एसिड्स विद बेसिस, इसका स्पेशल नाम क्या है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. वेरी गुड, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. प्रिंस, मानस, नितिश ऑन योर कैम. न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का एक यू गेट अ डेफिनेशन. व्हेन एसिड्स रिएक्ट्स विद बेसिस दे फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर ओनली. ओनली वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है यहां पे. ठीक है, व्हेन एसिड्स रिएक्ट्स विद बेसिस दे फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर ओनली. अरे अथर्व, ये तेरे ऊपर इतना ब्यूटीफुल स्काई कैसे दिख रहा है? सर वो मैं विलेज में हूँ. अरे यार बहुत बहुत ब्यूटीफुल है यार, दिखा तेरा विलेज, दिखा. वहां पे बारिश नहीं आ रहा है क्या? सर बहुत आ रहा है. अच्छा आ रहा है क्या? फिर भी स्काई थोड़ा क्लियर लग रहा है. ओ वाओ, यू आर ऑन टेरेस, सुपर वेयर. ग्रीन थोड़ा दिखाओ घुमा के. कैन यू डिफाइन न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन एज द प्रोसेस इन व्हिच एसिड एंड बेस रिएक्ट विद ईच अदर, न्यूट्रलाइज ईच अदर टू फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर? ओनली, ओनली वर्ड लिखना जरूरी है. तुम्हारा डेफिनेशन करेक्ट था. न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन इज अ रिएक्शन इन व्हिच एसिड रिएक्ट्स विद बेस टू प्रोड्यूस सॉल्ट एंड वाटर ओनली. नाइस यार अथर्व, enjoy the fresh air. yes okay, क्या मजा आता होगा ऐसे खुले में पढ़ने के लिए. I wish कि हम सब एक पेड़ के नीचे पढ़ पाते, वो भी बैनियन ट्री के नीचे. that would be really क्या बोलेंगे, ironic तो नहीं बोल सकते, some good word in English which describes that. okay, example देखो, hydrochloric acid with sodium hydroxide gives sodium chloride plus water, that is neutralization reaction. कल भी मैंने बताया था. okay, suppose मेरे पास sodium hydroxide है, ठीक है, और उसमें मैंने दो तीन ड्रॉप्स डाले फिनोफ्थेलिन के. कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज सोडियम हाइड्रोक्साइड? सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या है? मैंने कल बताया था जिस कंपाउंड में OH होता है वो क्या होता है? बेस. वेरी गुड, इट्स अ बेस. ऑल मेटल हाइड्रोक्साइड्स एंड ऑक्साइड्स आर बेसिस. ठीक है, अच्छा इसमें मैंने फिनोफ्थेलिन डाला. व्हाट इज फिनोफ्थेलिन? वेरी गुड. सो फिनोफ्थेलिन को अगर मैं बेस में डालता हूं तो कौन सा कलर बनेगा? सॉरी, विल इट बी कलरलेस और विल इट बिकम पिंक? पिंक. आई थिंक इट विल बिकम पिंक. बेस प्लस फिनोल्फथेलिन गिव्स पिंक कलर. ओके, अच्छा पिंक कलर हो गया इस सॉल्यूशन का. अब मैं धीरे धीरे इसमें HCl डालूंगा. कैन यू टेल मी व्हाट इज HCl? एसिड. वेरी गुड. तो बेस में
फिनोफ्थेलिन डाल के मैंने पिंक बना दिया, पिंक कलर शोज दैट इट इज बेसिक। जब तक पिंक कलर है तब तक बेसिक कैरेक्टरिस्टिक या प्रॉपर्टीज रहेगी उसमें सॉल्यूशन में। अब मैं ड्रॉप बाय ड्रॉप उसमें HCl ऐड करता जाऊंगा। HCl इज एसिड, एसिड मिक्स्ड विथ बेस विल गिव मी वॉट, एसिड मिक्स्ड विथ बेस विल गिव मी वॉट, सॉल्ट प्लस वॉटर ओनली, ठीक है। एंड एसिड प्लस बेस विल गिव मी अ न्यूट्रल सोल्यूशन, न्यूट्रल। कैन यू टेल मी फिनोफ्थेलिन कहीं गया क्या? कहीं बेस में ही है ना अभी तक, फिनोफ्थेलिन हैज नॉट गॉन एनी वेयर। बट एज यू एड HCl solution drop by drop to the pink mixture of base and phenolphthalein, the pink color will slowly disappear. Can anybody tell me the reason? Sir, is it because the reaction is neutralized by the acid? Yes, because the acid will neutralize the effect of the base. तो जो तुम्हारा solution है वो बेसिक से न्यूट्रल की तरफ जा रहा है। अब जो नेचर है सोल्यूशन का वो बेसिक नहीं रहा, वो अब न्यूट्रल बन गया बिकॉज ऑफ द एडिशन ऑफ एसिड। एसिड ने बेस को न्यूट्रलाइज कर दिया। अब फिनोफ्थेलिन तो उधर ही है, लेकिन फिनोफ्थेलिन का जो इफेक्ट है बेस के ऊपर पिंक कलर क्रिएट करने का, वो अब खत्म हो जाएगा। फिनोफ्थेलिन विल नॉट बी एबल टू सस्टेन इट्स पिंक कलर। नाउ इट हैज टू शो द कलर ऑफ अ न्यूट्रल सोल्यूशन, इन विच in neutral solution phenolphthalein shows a colorless color, it does not show any color, so again the solution becomes colorless from pink. Tumhe samajh mein aaya kya hai ye pura experiment? Sabse pehle mere paas kya tha? NaOH. NaOH kya hai? Base. Isme maine kya add kiya? Phenolphthalein, theek hai. ye phenolphthalein kya hai? इंडिकेटर। ये दोनों का कंबाइन कलर क्या है? पिंक, ठीक है। ये दोनों में मैंने क्या ऐड किया? HCl. HCl क्या है? व्हाट इज HCl? एसिड, ठीक है। अब ये तीनों का कंबाइन मिक्सचर बनेगा, व्हाट विल इट बी? इट विल गिव मी सॉल्ट प्लस वाटर, दैट इज अ न्यूट्रल सॉल्यूशन। और ये न्यूट्रल सॉल्यूशन का कलर क्या होगा? कलरलेस, इट विल बिकम कलरलेस, ठीक है। सो ये प्रूफ करता है कि एसिड को बेस में डालने से या बेस को एसिड में डालने से वो जो मिक्सचर बनता है वो न्यूट्रल हो जाता है। सो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन अकर्स, ठीक है। सो दिस इज योर फाइनल रिएक्शन। When phenolphthalein is added to NaOH solution, the color becomes pink, showing that it is basic in nature. When HCl is added dropwise, it becomes colorless again, showing that the base is neutralized with an acid. On adding NaOH solution again, its pink color reappears. अगर मैं वापस ये वाले final तुम्हारे mixture में salt plus water का mixture में मैं NaOH डालूंगा, इसमें प्लस NaOH ऐड करूंगा, फिनोफ्थेलिन कहीं नहीं गया उधर ही है, तो वापस क्या हो जाएगा? ये कलर कलरलेस से क्या हो जाएगा? पिंक कलर रीअपियर होएगा, पिंक कलर, ठीक है। ये बाकी के न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस है जहां पे एसिड प्लस बेस गिव्स सॉल्ट प्लस वाटर। हमेशा याद रखो सॉल्ट, ये सॉल्ट क्या होता है पता है तुम्हें? सॉल्ट के ऊपर एक अलग से हम लोग पार्ट पढ़ने वाले हैं, बट अभी मैं तुम्हें बताता हूं। सॉल्ट कोई भी एक सॉल्ट उठाओ यहां से, चलो सपोज उठाते हैं Na2SO4, ठीक है। Na2SO4, Na2SO4 ये क्या है? इट इज अ सॉल्ट। सॉल्ट कैसे बनता है पता है तुम्हें? अभी बताया मैंने, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से बनता है। सॉल्ट के पेरेंट्स कौन है? उसके मम्मी पापा कौन है? कहां से आता है ये? एसिड एंड बेस। वेरी गुड, इसके मम्मी पापा है एसिड और बेस। एसिड इसके पापा है और मम्मी इसकी है बेस, ठीक है।
एसिड कौन से एसिड से बना है? अगर तुम्हें ये पता लगाना है कि ये कौन से एसिड से बना है, इसका नाम देखो, इसके नाम में ही छुपा है कौन से एसिड से बना है। ये जिस एसिड से बना है उसमें नेगेटिव रेडिकल है SO4, तो ऐसा कौन सा एसिड है जिसमें नेगेटिव रेडिकल SO4 है? ऑफ कोर्स H2SO4, क्योंकि नेगेटिव रेडिकल के अलावा एसिड में होता क्या है? हाइड्रोजन, राइट? तो इसके पापा कौन है? Na2SO4 के H2SO4। अच्छा, अगर तुम्हें देखना है कि कौन से बेस से बना है, तो इसका पॉजिटिव या मेटालिक रेडिकल देखो क्या है? Na। तो इसके पापा कौन है? NaOH, क्योंकि बेस के एंड में क्या होना चाहिए हमेशा? जनरली OH, हाइड्रोक्साइड। सो इसका ये जिस बेस से बना है दैट इज सोडियम हाइड्रोक्साइड, और जिस एसिड से बना है वो है सल्फ्यूरिक एसिड। सो हमेशा याद रखना, सॉल्ट के जो दो पार्ट होते हैं उससे तुम पता लगा सकते हो कि ये किस दो एसिड और बेस के रिएक्शन से बना है, कहाँ से आया ये, कौन से एसिड और कौन से बेस को मिला के ये सॉल्ट बनता है। यू कैन एवरी टाइम गैस, जो चलो देखते हैं तुम गैस कर पाते हो कि नहीं। ठीक है, यहाँ पे मेरे पास है अमोनियम सल्फेट, बताओ इसके पापा कौन है? सर H2SO4 सर क्या बात है, इसकी मम्मी कौन है? अमोनियम NH NH4 NH4 NHOH NH4OH, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, OH अमोनियम हाइड्रोक्साइड। ये है बेस और ये है एसिड, देखना है, चेक करना है, करो चेक। H2SO4 प्लस NH4OH है कि नहीं, समझ में आया तुम्हें? इजी है ना। अच्छा, साथ में वाटर तो बनता ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। NaNO3 कोई बता सकता है? सर H2NO3 हाँ, HNO3 सॉरी HNO3, HNO3 HNO3 का नाम क्या है, कोई बताएगा? नाइट्रिक एसिड हाँ, नाइट्रिक नितिश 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 नितिश, आंसर देने के यस सर पैसे नहीं कटते, आंसर दिया करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, गलत तो गलत, ठीक है, प्लीज गिव द आंसर यार। हाँ, HNO3 का नाम क्या है? नाइट्रिक नाइट्रिक एसिड एसिड नाइट्रिक एसिड, ठीक है। अच्छा, ये तो उसके पापा हो गए, इसकी मम्मी NaOH कौन ही है? मम्मी कौन है? NaOH सॉरी, NaOH सोडियम सोडियम हाइड्रोक्साइड सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, चेक करते हैं HNO3 NaOH इसका मिक्सचर है क्या ये? यस, समझ में आया, इजी है ना, न्यूट्रलाइजेशन इज इजी, यू नो हाउ अ सॉल्ट इज फॉर्म्ड। Excuse ओके, me, sir. यस, So I just have a doubt. या Is phenolphthalein an alkaline solution or it comes under acid or base? ओके, नाउ आई हैव रेड समवेयर दैट ऑल दीज इंडिकेटर्स ना देमसेल्व्स आर समटाइम्स एसिडिक, लिटल एसिडिक और लिटल बेसिक, एंड दैट्स वाई दे शो दिस कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ चेंज इन कलर। तो फिनोफ्थेलिन, आई एम नॉट श्योर वेदर इट इज बिकॉज इट इज चेंजिंग कलर इन बेसिक, इट शुड बी एसिडिक, लिटल बिट एसिडिक, अ बिट एसिडिक, बिकॉज इट डज नॉट रिएक्ट विद एसिड ना, इट डज नॉट शो एनी चेंज ऑफ कलर विद एसिड। तो फिनोफ्थेलिन कैन बी अ लिटल बिट एसिडिक, बट आई विल चेक इट ऑनलाइन। ओके, आई एम गोइंग टू विकी, ये देखो, जस्ट सी दिस, क्या लिखा है? वीक एसिड फिनोफ्थेलिन इज अ वीक एसिड, इट्स अ वीक एसिड, इसके लिए ये बेस में पिंक हो जाता है। सो ऑल द इंडिकेटर्स आर देमसेल्व्स लिटिल एसिडिक और लिटिल बेसिक, एंड दैट्स वाई द चेंज इन कलर। So the solution that will be formed after the reaction of this HCl and the base in which phenolphthalein is added, the solution might be a little acidic, right?
when it turns colorless. Yes, sir. Since phenolphthalein is also there. I know phenolphthalein is also there, but you know what matters is the quantity. See how much quantity we are putting phenolphthalein. Yes, sir. 2-3 drops, that is more than enough. Okay, so when the pink color disappears, this 2-3 drops will not make a much difference when both are mixed. So the final compound will be more or less neutral. Okay, sir. Thank you, sir. Okay, next is the reaction of metallic oxides with acids. Can anyone tell me? कल मैंने बताया था, देखते हैं कितने लोगों की याददाश्त है अभी भी. मेटालिक ऑक्साइड्स बेसिक होते हैं या एसिडिक होते हैं? बेसिक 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 मेटालिक ऑक्साइड्स आर ऑलवेज बेसिक, एंड दैट्स व्हाई वेन एवर मेटालिक ऑक्साइड्स दे रिएक्ट विद एसिड दे फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर, एंड दिस इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ न्यूट्रलाइजेशन न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. रिएक्शन मेटालिक ऑक्साइड्स आर बेसिक एंड दैट इज वाई दे फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर विथ व्हेन दे रिएक्ट विथ एसिड. ठीक है, यहाँ पे कुछ मेटालिक ऑक्साइड्स दिए हैं, कॉपर ऑक्साइड, सोडियम ऑक्साइड, अगेन कॉपर ऑक्साइड एंड लेड ऑक्साइड. दे रिएक्ट विथ HCl एंड H2SO4 एंड HNO3, एंड वेन एवर दे रिएक्ट विथ एसिड दे फॉर्म द रिस्पेक्टिव सॉल्ट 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 एंड वाटर. ठीक है, अच्छा अब तुम्हें अगर ये ऐसा दिया हुआ है, सपोज एक कोई भी ऑक्साइड दिया है, लेट्स से MgO प्लस यहाँ पे दिया है H2SO4 और बोला है इस रिएक्शन को कंप्लीट करो. ठीक है कृष्णा, Yes, sir. चलो हेल्प मी, यूज योर कॉमन सेंस. यू नो दैट द आंसर विल बी सॉल्ट प्लस वाटर, राइट? बिकॉज दिस इज बेस एंड दिस इज एसिड. ये मेटालिक ऑक्साइड है, ये तो बेसिक होता ही है, और ये तो एसिड है, तो हमें सॉल्ट एंड वाटर ही मिलेगा. कैसे, कौन सा सॉल्ट मिलेगा? वाटर तो पता है हमें क्या है, सॉल्ट कौन सा मिलेगा? ओके जानवी, जानवी कल बताया था मैंने. हाँ सर, यस्टरडे आई वाज सिक, सो आई कुडंट. ओके नो प्रॉब्लम कृष्णा, जानवी वाज देयर सो शी कैन आंसर, शी हैज टू आंसर. प्रणव, प्रणव कैन यू टेल मी द रिएक्शन? प्रणव प्रणव केशर, यस सर, सो इट विल बी MgSO4 प्लस H2O. वेरी गुड. मेरे को बताओ केशर, तुमने MgSO4 बोलने से पहले चेक किया फॉर्मूला करेक्ट है या नहीं? नो सर. ऐसा मत करो यार, यू हैव टू चेक वेदर द फॉर्मूला इज करेक्ट और नॉट. मुझे बताओ ये मैग्नीशियम, क्योंकि ये मेटल है, ये SO4 जो नॉन मेटालिक रेडिकल है उसके साथ रिएक्ट करेगा, तो मैग्नीशियम का वैलेंसी कितना है? सर टू. प्लस. और यस सर. SO4 का वैलेंसी कितना है? सर इट इज 1 ओनली. टू माइनस. टू माइनस. तो ये क्रिस क्रॉस हो जाएंगे और ये बन जाएगा Mg2SO42, बट टू टू कैंसिल होके MgSO4. ऑलवेज
मेक श्योर दैट यू आर चेकिंग द फॉर्मूला एंड देन राइटिंग ओवर हियर. कल मैंने दिखाया था ये, यस सर, ठीक है. सो एम जी एस ओ यस सर, फोर प्लस एच टू ओ, ये बैलेंस्ड है इक्वेशन. देखा यहाँ पे मेटालिक ऑक्साइड ले लिया रैंडम, यहाँ पे एसिड ले लिया रैंडम, रिएक्ट किया सॉल्ट प्लस वाटर, करेक्ट फॉर्मूला, करेक्ट रिएक्शन, ठीक है. सो इट फॉलोज अ पैटर्न, इट फॉलोज अ पैटर्न. एसिड प्लस बेस गिव सॉल्ट प्लस वाटर, इट इज अ पैटर्न. ये कहीं भी एप्लीकेबल है, ठीक है. यहाँ पे कोई भी रैंडम एग्जाम्पल इसके अलावा भी ले लोगे तो तुम्हें आंसर मिल सकता है. ओके, यस प्लीज. तो सिंस कार्बन हैज अ लॉट ऑफ वैलेंसीज, व्हिच वन शुड बी टेक, लाइक आयरन हैज टू टाइप ऑफ वैलेंसीज, मर्क्यूरी हैज टू टाइप्स ऑफ वैलेंसीज, वेरिएबल कार्बन हैज वेल, या सो आई एम जस्ट कंफ्यूज, लाइक कार्बन हैज सो मेनी टाइप्स ऑफ वैलेंसीज, सो व्हिच वन शुड बी कंसीडर्ड. फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हिच कार्बन कंपाउंड आर यू कंफ्यूज्ड अबाउट? Sir, I don't know. Our ma'am just told us like last year that carbon has different types of valencies. Like it does not have like proper or a fixed valency. So carbon has four electrons in its outermost shell. Okay, sir. Okay, and these four electrons are shared in different manners with different elements. It can form a single covalent compound, a double covalent compound, as well as a triple covalent compound. Okay, sir. With itself also, it can form these compounds. And okay, this carbon will be demystified in the last chapter of, second last chapter of chemistry, that is carbon and its compounds. Okay, I am going to talk only about carbon in that chapter. Okay. Okay, so as of now, you will not be dealing with carbon as a, you can say, as a important part of a compound. It will be there, carbon dioxide rahega, kahin kahin carbon aayega. Lekin carbon compounds ke baare mein when you study, you need to go in another direction. So chemistry, this is a bit out of topic, but everyone should know. Prince, dhyan do yahan pe. Kisi aur ka doubt hota hai na, to tumhe bhi dhyan dena hai. Tumhe matlab sabko. केमिस्ट्री के दो पार्ट हैं. आई डोंट नो हाउ मेनी पीपल नो अबाउट दिस. एक तो होता है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री और दूसरा होता है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री. इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री एंड ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ये दो पार्ट होते हैं केमिस्ट्री में. इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में यू स्टडी अबाउट द कंपाउंड्स which are not found within or in, which are not found in living organisms. Generally, जो compound living organisms में नहीं मिलते हैं उनकी स्टडी हम इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में करते हैं. तो ये चैप्टर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का है, एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री. ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जनरली वी स्टडी अबाउट द कंपाउंड्स विच आर फाउंड इन लिविंग बींग्स, ठीक है, हमारी बॉडी में एनिमल्स, ह्यूमंस, इंसेक्ट्स, ऑर्गेनिज्म, जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म, प्लांट्स, उन सब की बॉडी में जो कंपाउंड होते हैं दे आर मोस्टली कार्बन कंपाउंड्स. सो कार्बन कंपाउंड्स की जो स्टडी है वो अलग अलग केमिस्ट्री का एक अलग यू कैन से सब्जेक्ट है, जिसको हम बोलते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री. और तुम्हारी टेक्स्ट बुक में एक चैप्टर है विच इज नोन एज कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, जो पूरा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के ऊपर है. यह अपने आप में एक सब्जेक्ट है, ठीक है. सो कार्बन कैसे बिहेव करता है, उसके बिहेवियर को, द स्टडी एंड बिहेवियर ऑफ कार्बन, इसको हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं. बट कार्बन के अलावा दूसरे सारे एलिमेंट्स के ऊपर हम यहाँ पे फोकस करेंगे. ओके सर,
ठीक है? And so for यस oxygen do we take two or one as valency? Because some people say we have to take the valency as two, but some people say that we have to take it as one. सो आई हैव नेवर हर्ड दैट ऑक्सीजन का वैलेंसी वन बिकॉज इट डज नॉट हैव अ No, वेरिएबल it was वैलेंसी. mentioned in our last year's book and like our ma'am book or I don't know where it was mentioned, but our ma'am told us to cancel that. या सो आई एम नॉट श्योर अबाउट दैट. आई हैव नेवर हर्ड अबाउट ऑक्सीजन वैलेंसी बींग वन. इट इज यू हैव टू टेक इट एज टू माइनस. अच्छा, देर इज वन मोर थिंग. यू नो जैसे एक एलिमेंट है, सपोज यू आर टॉकिंग अबाउट ऑक्सीजन. यू नो हाउ डीपली यू कैन स्टडी दिस ऑक्सीजन. देर इज नो लिमिट टू इट. देर इज नो लिमिट टू इट. देर इज नो एंड टू इट. अच्छा, इट डिपेंड्स दैट यू आर स्टडिंग, यू आर लुकिंग एट ऑक्सीजन एंड यू आर स्टडिंग ऑक्सीजन फ्रॉम द परस्पेक्टिव ऑफ अ फिफ्थ ग्रेडर और द फ्रॉम द परस्पेक्टिव ऑफ अ एट्थ ग्रेडर और फ्रॉम द परस्पेक्टिव ऑफ अ नाइन्थ ग्रेडर और टेंथ ग्रेडर और मे बी 11th 12th और मे बी अ PhD स्टूडेंट. ऑक्सीजन को कितनी तरीके से हम एक्सप्लोर कर सकते हैं, हमारा सिर्फ यहाँ तक है स्कोप. अप टू 10th ग्रेड हम लोग ऑक्सीजन के बारे में क्या जानते हैं, कितना समझ सकते हैं, उतना ही. 11th 12th में ऑक्सीजन क्या नए चीज़ें बताएगा हमें, वी डो वी आर नॉट कंसर्न राइट नाउ. PhD लेवल पे ऑक्सीजन पे क्या चीज़ें होती है और कैसे वो बिहेव करता है, उसकी वैलेंसी क्या होती है, हो सकता है कुछ नया मिल जाएगा वहाँ पे तुमको. अभी भी रिसर्च कर रहे हैं लोग, सो दैट यू विल लर्न लेटर. बट या अभी तक जो हमने पढ़ा है, ऑक्सीजन की वैलेंसी है 2 माइनस. देर इज अ नेसेंट ऑक्सीजन. नेसेंट ऑक्सीजन बोलते हैं इसको, विच इज हाईली रिएक्टिव, जिसमें सिर्फ एक एटम होता है ऑक्सीजन का, विच इज हाईली रिएक्टिव, जो समटाइम्स मतलब कभी कभी बीच में आ जाता है. अगर अगर आएगा तो मैं तुम्हें उसके बारे में बताऊंगा, ठीक है? Yes, sir, because I was really confused how to like write the reaction for सी carbon and oxygen. आई एम टेलिंग यू डोंट बी कंफ्यूज्ड रिगार्डिंग सम टॉपिक्स विच आर नॉट एट योर हैंड. नॉट एट योर हैंड मतलब अगर तुम्हें ऐसा कोई क्वेश्चन तुम्हारे सामने नहीं दिख रहा है तो वो क्वेश्चन के बारे में कंफ्यूज होकर कोई मतलब नहीं है, उनको छोड़ दो, छोड़ देना ही बेटर है, ठीक है? बाद में जब वो क्वेश्चन आएगा तुम्हारे सामने खड़ा रहेगा, फिर उसके पीछे हम लगेंगे. अभी ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है तो वी डोंट हैव टू वरी अबाउट इट. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन विच वी आर वरीड अबाउट राइट नाउ इज द रिएक्शन ऑफ सल्फाइट्स एंड बाई सल्फाइट्स विथ एसिड्स. रिएक्शन ऑफ सल्फाइट्स एंड बाई सल्फाइट्स विथ एसिड्स. सो पहले तो ये समझो सल्फाइट्स एंड बाई सल्फाइट्स क्या है. वॉट इज अ सल्फाइट? सल्फाइट इज अ कंपाउंड विथ फॉर्मूला SO3, जिसके पीछे SO3 लगता है उसको सल्फाइट बोलते हैं. तो बाइसल्फाइट क्या है? बाइसल्फाइट का दूसरा नाम है हाइड्रोजन सल्फाइट. HSO3. हाँ, जिसमें H आता है, HSO3. जैसे कार्बोनेट एंड बाइकार्बोनेट, याद है? कार्बोनेट था CO3, बाइकार्बोनेट था HCO3. वैसे सल्फाइट है SO3 और बाइसल्फाइट है HSO3, ठीक है? इसके साथ जब एसिड रिएक्ट करता है ऐसे कंपाउंड्स के साथ, मेटालिक सल्फाइट्स एंड बाइसल्फाइट्स. ये देखो, ये क्या है? मेटालिक सल्फाइट. ये क्या है? मेटालिक बाइसल्फाइट. जब इसके साथ कोई एक पर्टिकुलर एसिड रिएक्ट करता है तो वो क्या बनाता है? सॉल्ट, वाटर एंड सल्फर डाइऑक्साइड. सॉल्ट, वाटर एंड सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है? चलो एक फॉर्मूला लेते हैं. हमें यह पता चल गया कि मेटालिक सल्फाइट प्लस एसिड गिव्स सॉल्ट, वाटर एंड सल्फर डाइऑक्साइड SO2, ठीक है? ये पैटर्न पता चल गई. नाउ लेट मी टेक वन रैंडम केमिकल एंड आस्क अ रैंडम पर्सन फ्रॉम हियर एंड मेक श्योर दैट दैट पर्सन इज पेइंग अटेंशन. ठीक है, सबसे पहले मैं पूछना चाहूंगा
यार ये कंटिन्यूअसली, अथर्व तुम टेरेस पे हो कहीं भी हो, कैम ऑन रखो अपना, जानवी प्रणव मानस प्लीज कीप योर कैम ऑन, बिकॉज आई हाउ वुड आई नो दैट किसको क्वेश्चन पूछना है. जानवी यू डिड नॉट गिव मी आंसर ऑफ लास्ट क्वेश्चन, यू डिड नॉट गिव मी आंसर, सो आई एम रियली अपसेट अबाउट दैट एंड आई डोंट नो इफ यू विल बी रेडी. यू नेवर रेज हैंड, यू नेवर टेक पार्ट इन एनी डिस्कशन, यू जस्ट सिटिंग देयर एज यू आर नॉट पार्ट ऑफ दिस ग्रुप. आई एम अपसेट अबाउट दैट. आई एम गोइंग टू टॉक टू योर पेरेंट्स रिगार्डिंग दैट. नाउ आई विल आस्क गीतिका, ये कंपाउंड का नाम बताओ. गीतिका स्पीक लाउडली, गीतिका स्पीक लाउडली, योर स्पीकर इज नॉट क्लियर. मैग्नीशियम सल्फेट सल्फाइट, सल्फाइट नॉट सल्फेट. ओके, सल्फेट इज SO4, दिस इज SO3. मैग्नीशियम सल्फाइट, ठीक है. अच्छा, इसके साथ मैं ऐड करूँगा प्लस HCl, हाइड्रोक्लोरिक एसिड. प्रिंस, कौन सा मेटालिक सॉल्ट बनेगा? ये मैग्नीशियम पॉजिटिव आयन, मेटालिक आयन है, किसको टारगेट करेगा, हाइड्रोजन को या क्लोरीन को? वेरी गुड. चल, मैग्नीशियम और क्लोरीन का कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला बता. अगर नहीं पता है तो वैलेंसीज बता, मैं फॉर्मूला बना के देता हूँ. मैग्नीशियम की वैलेंसी क्या है अभी? 2+. और क्लोरीन की वैलेंसी क्या है? -2. ए, क्लोरीन की वैलेंसी क्या है बे? वन माइनस. फॉर्मूला बता, क्रिस क्रॉस से क्या बनता है? MgCl2. ये टू नीचे आएगा. अच्छा, तो यहां पे आ जाएगा MgCl2 प्लस H2O प्लस SO2. SO2. क्या ये इक्वेशन बैलेंस्ड है? नो सर. क्या करूं बैलेंस करने के लिए? एक ही नंबर ऐड करना हो जाएगा बैलेंस, बताओ. क्या करूं बैलेंस करने के लिए? क्या वेरी गुड, वेरी गुड. 2HCl. तो हाइड्रोजन हो गया बैलेंस, क्लोरीन हो गया बैलेंस, मैग्नीशियम हो गया, सल्फर ऑलरेडी है, ऑक्सीजन हो गया, तीन यहां पे भी है, तीन. वेरी गुड. समझ में आया क्या प्रिंस? पक्का? वेरी गुड, गुड. मेटालिक सल्फाइट, एक एग्जाम्पल लेते हैं मेटालिक बाइसल्फाइट का. अरुणिमा, सर. गिव मी एन एग्जाम्पल ऑफ अ मेटालिक बाइसल्फाइट. आई कैन नॉट हियर यू. सर, फेरस सल्फाइड, बाइसल्फाइड. फेरस बाइसल्फाइट, ओके. फेरस बाइसल्फाइट, बाइसल्फाइट की वैलेंसी क्या है? अगर फेरस बोल रही है तो उसकी वैलेंसी 2+ है, बाइसल्फाइट की वैलेंसी 2- है आई थिंक. FeHSO3, एम आई करेक्ट? यस सर. ओके, इसके साथ हम लोग लेट से विल टेक HNO3, नाइट्रिक एसिड, ठीक है. अब रिएक्शन बताओ मुझे. सर, FeNO3
Fe की वैलेंसी बताओ. Fe इज गोइंग टू टारगेट NO3, राइट? यस ओके. Fe की वैलेंसी बताओ. ओके. यस 2+ NO3 की वैलेंसी बताओ. आई डोंट नो मे वन बाय माइनस. वन माइनस. चलो फॉर्मूला बताओ. सो Fe(NO3) एंड 2 ट्वाइस. ट्वाइस Fe(NO3) ट्वाइस. ओके. एफ ई एन ओ थ्री ट्वाइस प्लस क्या आएगा यहाँ पे? प्लस यहाँ पे क्या आएगा? SO2. ये तो पैटर्न है. पैटर्न बन गई है. हमें पता है क्या बनने वाला है. अब सिर्फ इसको बैलेंस करना है. हेल्प मी. देखो ये NO3 है ना. NO3 अकेला है बेचारा यहाँ पे. और यहाँ पे देखो NO3 के नीचे क्या लगा हुआ है? 2. तो NO3 को हमें डबल बनाना पड़ेगा ना कैसे भी करके. तो इधर 2 लगा दो ना. अब हाइड्रोजन देखो अपने आप बैलेंस हो गया. NO3 भी बैलेंस हो गया. Fe भी बैलेंस्ड है. ऑक्सीजन की क्या बात है? ऑक्सीजन बैलेंस है या नहीं है? तो यहाँ पे ऑक्सीजन है 2, 3 6. यहाँ पे ऑक्सीजन है 3. 3 + 6 9. अच्छा यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है? 3 2 6. सर इट्स 6 + 1 7 + 2 9. बैलेंस. सब कुछ बैलेंस. आर यू गेटिंग दिस पैटर्न व्हिच आई एम ट्राइंग टू टीच यू कि मेटालिक सल्फाइड प्लस एसिड सॉल्ट प्लस वाटर प्लस सल्फर डाइऑक्साइड कैसे बनता है. सो देर इज एक्सक्यूज नो मी सर. देर इज नथिंग. वेट. देर इज नो रिक्वायरमेंट टू मेमोराइज ऑल दीज रिएक्शंस. यू जस्ट हैव टू बी अवेयर अबाउट दिस पैटर्न. ठीक है. अगर ये पैटर्न तुम्हें याद है तो इक्वेशन तुम खुद बना सकते हो. एग्जाम में मैंने तुम्हें बना के दिखाया रैंडम इक्वेशन. तुम नहीं बनाया. मैंने नहीं बनाया. यस अर्पिता. इफ वी राइट HFeSO3 देन इट विल बी राइट और रॉन्ग बिकॉज़ जनरली वी राइट बाइकार्बोनेट एज HCO3 राइट. या सो इफ वी राइट HFeSO3 विल इट बी रॉन्ग? Yes, it will be wrong because HSO3 is a non-metallic radical. So you have to first write metal and then write non-metal. Metal, non-metal. Okay, so Fe is different. HSO3 is different. It has the valency of 1 minus, sorry, 2 minus, and it is the valency of 2 plus. So Fe, HSO3. Okay, thank you, sir. Yeah. Okay, then the reaction of acids with metallic sulfides. See, there is a very great confusion in the minds of many students. Sulfides versus, इसको लिख लोगे तो अच्छा है. Sulfites versus sulfates. ये तीनों में ना बहुत confusion होता है बहुत सारे बच्चों को. ठीक है. सपोज मैं एक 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 फॉर्मूला लिख रहा हूं. तीन फॉर्मूला लिख रहा हूं मैं. नितेश, ये तीनों कंपाउंड के नाम बताओ मेरे को. पहले इसका नाम बता. सर फेरस सल्फाइड. हाँ अभी फेरस तूने बोल दिया. बहुत अच्छी बात है. नहीं भी बोलेगा तो चलेगा. ठीक है. इसको तुम बोल सकते हो दो तरीके से. यू कैन ईदर कॉल इट आयन टू सल्फाइड. ये नया तरीका है. न्यू वे. और ओल्ड वे है फेरस सल्फाइड. ठीक है. ये पुराना तरीका है. आयन टू सल्फाइड में उनमें वैलेंसी हमें पता चल जाती है. टू है. ठीक है. सो यू कैन
तुम्हारे जो टीचर्स बताते हैं तुम वो नाम यूज़ कर सकते हो, बट आई आई टोल्ड यू दैट दिस इज़ IUPAC's न्यू नेम एंड दिस इज़ द ओल्ड वे ऑफ नेमिंग बाय IUPAC. ओके, कैन एनी वन टेल मी वॉट इज FeSO3's नेम बाय एनी मेथड? फेरस सल्फाइट. फेरस सल्फाइट. ओके, एंड कैन एनी वन टेल मी द लास्ट वन? और फेरस सल्फेट. फेरस सल्फेट. क्या चेंज हुआ? फेरस में तो कोई चेंज नहीं हुआ, फेरस तो फेरस ही रहा. सल्फाइड, सल्फाइट और सल्फेट चेंज हो गया. क्यों पता है? क्योंकि इसके साथ एस का कॉम्बिनेशन हुआ है, इसके साथ SO3 का और इसके साथ SO4 का. मतलब एस का मतलब होता है सल्फाइड, SO3 का मतलब होता है सल्फाइट और SO4 का मतलब होता है सल्फेट. बस इतना याद रखो. ये पैटर्न याद रहेगी या नहीं रहेगी? प्लीज रिमेंबर दिस, सल्फाइड सल्फाइट सल्फेट. ऐसे और भी होते हैं, ऐसे और भी नमूने होते हैं, इनका बताता हूं मैं तुम्हें नाम. नाइट्राइड, नाइट्राइट, नाइट्रेट. ठीक है, ये तीनों का डिफरेंस तुम पता लगाओ. होमवर्क देता हूं तुमको. नाइट्राइड, नाइट्राइट, नाइट्रेट. ये सारे तुम्हारे नेगेटिव आयन्स हैं, नेगेटिव रेडिकल्स. रेडिकल्स का जो चार्ट है ना तुम्हारा, उसमें तुम्हें मिल जाएंगे. इफ यू डोंट हैव दैट चार्ट आई शेयर विथ यू. ओके, रेडिकल्स या फिर वैलेंसी चार्ट. वैलेंसी चार्ट ना हैंडी रखने का, केमिस्ट्री पढ़ना है ना, वैलेंसी चार्ट को तुम्हारे ये निहारिका, तुम्हारे पीछे जो सुंदर तुम्हारी दीवार है या वार्डरोब का जो दरवाज़ा है जिसमें इंद्रधनुष की डिज़ाइन बनी हुई है, उस पे छापो वैलेंसी का चार्ट. ये सब ब्यूटीफुल चीज़ें साइड में कर दो, सारे चार्ट लगाओ उसके ऊपर, वैलेंसी का आई हैव अ चार्ट. सॉफ्ट बोर्ड. ओ प्लीज, वेरी नाइस, इफ यू हैव अ सॉफ्ट बोर्ड यूज इट. इतने चार्ट बनाओ कि पूरा रूम भर जाए, और रूम के अंदर कोई एंट्री करे तो ऐसा लगे कि कोई पागल साइंटिस्ट का रूम है. चार्ट पे चार्ट बना के चिपका के लगाते जाओ, ठीक है? बिकॉज ऑल दीज आर इम्पॉर्टेंट थिंग्स एंड रिमेंबर दैम. कूल, ये तो हमने पढ़ लिया है. ठीक है, ओके, लास्ट क्वेश्चन. हाउ डू वी डाइल्यूट एसिड? ये क्या है, ये कोई बता सकता है? करेक्ट मेथड, रॉन्ग मेथड, कोई बता सकता है इसके Sir, बारे we में? have to add acid into water because if you add water into acid, it might react very fast and like you can have like splash and all, हाउ, which can harm वाई, you. वाई डज इट स्प्लैश? Sir, because of the reaction ओके, वॉट इज द suddenly. रिएक्शन? एक्सप्लेन द रिएक्शन. अक्षत, आई विल आंसर योर क्वेश्चन इन अ वाइल, आई जस्ट सॉ इट नाउ. या यस प्लीज, क्या रिएक्शन होता है? रिमेंबर दिस, हीट एसिड इज प्रोड्यूस्ड. प्लस वाटर इज एक्सोथर्मिक रिएक्शन. द रिएक्शन ऑफ एसिड एंड वाटर इज एक्सोथर्मिक इन नेचर. एक्सोथर्मिक मीन्स इट प्रोड्यूसेस लॉट ऑफ हीट. सो ये जो हीट प्रोड्यूस होती है ना एक्सोथर्मिक रिएक्शन से, इट कन्वर्ट्स
वाटर इनटू स्टीम, ये क्या बनाता है, वाटर को स्टीम में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। ये जो स्टीम है, ये स्टीम को तुम्हें कंट्रोल्ड मैनर में रिलीज करवाना है। अगर ये अनकंट्रोल्ड मैनर में स्टीम प्रोड्यूस हुआ, बहुत ज्यादा स्टीम, ठीक है, तो ये स्टीम क्या होगा, तुम्हारे फेस पे आएगा। जब स्टीम एकदम से बनता है ना, विगरस रिएक्शन होता है। ये विगरस रिएक्शन क्या करता है, लिक्विड को पूरा हिला देता है, लिक्विड को पूरा एजिटेट कर देता है। इट इज अ स्टीम एजिटेट्स एजिटेट्स एसिड प्लस वाटर मिक्सचर। एजिटेट करता है मतलब उसको डिस्टर्ब कर देता है, और वो स्टीम जैसे ही वो ऊपर उठता है, ऊपर की तरफ वो रिलीज होता है, तो साथ में वो एसिड को भी अपने साथ, एसिड के कुछ ड्रॉप्स को भी अपने साथ ले लेता है। तो एसिड के ड्रॉप्स इधर उधर स्प्लैश होते हैं, और ये स्प्लैश होके जो भी ये रिएक्शन के मतलब ये बीकर के सामने खड़ा है उसके ऊपर ये छींटे गिरते हैं। जस्ट इमेजिन ड्रॉपलेट्स ऑफ एसिड फॉलिंग ऑन यू, विल यू बी गेटिंग इंजर्ड और नॉट? ऑफ कोर्स यू विल, बिकॉज कॉन्सेंट्रेटेड एसिड को अगर तुम डाइल्यूट कर रहे हो और कॉन्सेंट्रेटेड एसिड के ड्रॉप्स तुम्हारे ऊपर गिर रहे हैं, तुम्हारे कपड़े उससे जल जाएंगे। जल जाएंगे मतलब फायर कैच नहीं करेंगे, बट दे विल गेट बर्न्ड, दे विल गेट कोरोडेड लाइक एनीथिंग, होल्स हो जाएंगे उसमें, तुम्हारी स्किन जल सकती है उससे, ठीक है। एंड इट कैन कॉज अ ग्रेट अमाउंट ऑफ फिजिकल डैमेज, ठीक है। सो टू अवॉइड दिस फिजिकल डैमेज, व्हाट यू डू, यू ट्राई टू कंट्रोल दिस एक्सोथर्मिक रिएक्शन। हाउ डू यू कंट्रोल द एक्सोथर्मिक रिएक्शन? डोंट एड वॉटर टू एसिड, एंड डोंट एड वॉटर टू एसिड इन एनी वे, नॉट इन स्लोअर मैनर, नॉट इन फास्टर मैनर। फास्टर तो छोड़ ही दो, अगर एकदम से ऐड कर दोगे तो एकदम से स्प्लैश होगा, तुरंत स्टीम बन जाएगी, इतनी सारी स्टीम बहुत सारा स्प्लैश क्रिएट करेगी। धीरे धीरे भी ऐड नहीं करना है, बिकॉज देर विल बी अ कंटिन्यूअस हीट विल बी विच विल प्रोड्यूस एंड इट विल डैमेज समथिंग विच इज अराउंड दिस इक्विपमेंट। सो वॉट यू शुड डू, टेक वॉटर इन अ बीकर एंड देन एड एसिड टू इट। एसिड का तुम वैल्यू क्वांटिटी अगर कम रखोगे, कंट्रोल्ड रखोगे, तो क्या होगा, कम एसिड की क्वांटिटी बीकर में गिरती जाएगी। जितनी एसिड की क्वांटिटी कम रहेगी, ठीक है, उतना एक्सोथर्मिक रिएक्शन कंट्रोल्ड रहेगा। जितना एक्सोथर्मिक रिएक्शन कंट्रोल्ड रहेगा, उतनी हीट कम प्रोड्यूस होगी। जितनी हीट कम प्रोड्यूस होगी, उतना स्टीम कम प्रोड्यूस होगा। जितना स्टीम कम प्रोड्यूस होगा, उतना एजिटेशन कम होगा। जितना एजिटेशन कम होगा, उतना स्प्लैशिंग कम होगा। जितना स्प्लैशिंग कम होगा, उतना तुम सेफ रहोगे। आर यू फॉलोइंग दिस द होल प्रोसेस? ओके, सो दैट्स व्हाई यू शुड नेवर डाइल्यूट एसिड बाय एडिंग वाटर टू इट। ऑलवेज डाइल्यूट एसिड बाय एडिंग एसिड टू वाटर, एंड दैट टू इज इन अ वेरी स्लो मैनर, सो दैट देर इज नो स्प्लैशिंग। सर, दिस हैपेंस विद ऑयल एंड वाटर आल्सो, बट देर इज नो एक्सोथर्मिक रिएक्शन, राइट? सर ऑयल एंड हाँ वाटर हाँ में एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता ही नहीं है, और ऑयल एंड वाटर मिक्स नहीं हो सकते, बिकॉज ऑयल इज लाइटर देन वाटर, इट ऑलवेज फ्लोट्स ऑन वाटर। इंडस्ट्रियल यूजेस दिए एसिड के, एसिड्स आर यू कैन से वन ऑफ द मोस्ट हाईली यूज्ड केमिकल्स, सबसे ज्यादा यूज हुआ है एसिड्स का केमिकल इंडस्ट्री में, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड को तो किंग ऑफ केमिकल्स बोलते हैं। नाइट्रिक एसिड फर्टिलाइजर्स बनाने के लिए यूज होता है, एक्सप्लोजिव्स बनाने के लिए, TNT ट्राई नाइट्रो टोल्यूइन बनाने के लिए, एसिटिक एसिड विनेगर बनाने के लिए, कुकिंग प्रिजर्वेटिव के तौर पे यूज होता है, ठीक है। सो ऐसी अच्छा मेडिसिन्स में यूज होता है एसिड्स का, ऐसी कोई फील्ड नहीं है ऐसा कोई जिसमें एसिड का यूज ना हो। सो एसिड्स आर वन ऑफ द मोस्ट वाइडली यूज्ड केमिकल्स। सो दैट वाज अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन ऑन एसिड्स।
अब मैं क्या पूछूं एक्सक्यूज तुमसे? मी सर, यस प्लीज, सर आई हैव अ डाउट. यस प्लीज. इन मल्टी विटामिन टैबलेट्स डू या दे यूज लाइक ऑर्गेनिक मेटल्स एंड एसिड्स और दे आर नो नो, दे डोंट यूज ऑर्गेनिक मेटल्स. ऑर्गेनिक मेटल्स ऐसा कुछ होता नहीं है, बट देर आर मिनरल्स विच इज मेटल्स विच आर देयर इन फूड ऑल्सो. सम फूड्स आर एसिडिक, सम फूड्स हैव मेटल्स इन देम. जैसे बहुत सारे फूड्स में आयरन कॉन्टेंट बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है. ये तो आयरन आता दे कहाँ से है? ये आयरन आता है सॉइल से, ठीक है. सो आयरन आयरन इज अ आयरन के जो एटम्स होते हैं दे आर सो स्मॉल दैट दे गेट एब्जॉर्ब्ड इन टू द रूट्स ऑफ प्लांट्स एंड वेजिटेबल्स एंड दे गेट स्टोर्ड इन द बॉडीज ऑफ प्लांट्स एंड वेजिटेबल्स. और जब तुम वो खाते हो तो तुम्हारे बॉडी में हो जाता है. सो बेसिकली यू आर एनरिचिंग योर बॉडी विद दिस मिनरल्स. तो कभी कभी एसिड्स भी आ जाते हैं, मिनरल्स भी आ जाते हैं. अब ये अगर मिनरल और एसिड तुम्हें नहीं मिलेंगे तो क्या होगा? बॉडी के फंक्शन में, ग्रोथ में इफेक्ट होगा. तो ये नहीं होने के लिए डॉक्टर्स कभी कभी, बिकॉज वी डोंट गेट प्रॉपर न्यूट्रिशन एट टाइम्स, सो डॉक्टर्स सजेस्ट कि आपको मल्टीविटामिन्स खाने चाहिए. मल्टीविटामिन्स में यही सारी चीज़ें कंडेंस्ड फॉर्म में, या फिर यू कैन से इन अ मोर एडिबल फॉर्म, दे पुट इट एंड देन यू हैव इट. So the fellows who create multivitamins extract these minerals from these plants and mostly organic substances. Not always, but mostly you can say that. Sometimes it is. Yeah, because I have heard that eating too many multivitamins is not good. Is not good. Basically, too much of anything is bad. So everything should be balanced. So, क्योंकि multivitamins भी they use chemicals. Sometimes they. They say that they use organic substances, but it is not completely true. So you yes, should sir. not depend on anything for a long time. Yes, sir. So even doctors give it for a time period, like exactly. 1 month. Yes. मेरे को एक क्वेश्चन पूछना है. ये फॉर्मूला पता है किसका है? लिखा भी है नाम यहाँ पे. किसका फॉर्मूला है ये? ग्लूकोज. इसके बाद ये क्या है? व्हाट इज इट? अल्कोहल. ये दोनों में हाइड्रोजन है? यस यस सर. देयर इज अ लॉट ऑफ हाइड्रोजन इन बोथ ऑफ देम. इसमें 12 एटम्स है हाइड्रोजन के, इसमें 5 एटम्स है. व्हाई दे डू नॉट शो एसिडिक कैरेक्टर? हु कैन आंसर मी? प्लीज रेज योर हैंड. व्हाई दे डू नॉट शो एसिडिक कैरेक्टर? हाइड्रोजन तो है इनके पास भी. कौशल, यस सर. व्हाई दे डू नॉट शो एसिडिक कैरेक्टर? सर इज इट बिकॉज दे डोंट दे आर वीक, लाइक दे डोंट आयोनाइज इन वाटर. यू आर राइट. डोंट कॉल देम वीक. दे आर नॉट वीक. दे आर नथिंग. दे आर यू कैन से दे आर नॉट इवन एसिड्स, बिकॉज द हाइड्रोजन, सपोज मेरे पास है C6H12O6. दिस इज वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज. वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज. इसमें 12 एटम्स होते हैं हाइड्रोजन के. नॉट अ सिंगल एटम इज आयोनाइजेबल. इसको अगर मैं पानी में डालूंगा ना, प्लस वाटर, यू नो व्हाट विल आई गेट? आई विल गेट particles. What particles are these? You know, if you examine this particle,
of the mixture of glucose and water, these particles will be either of water molecules or of glucose molecules. ये ग्लूकोज मॉलिक्यूल स्प्लिट होता ही नहीं है. स्प्लिट होना मतलब डिसोसिएट होना. दे डू नॉट डिसोसिएट, दे डू नॉट आयोनाइज. इनके आयन्स बनते ही नहीं है, इनमें आयन्स होते ही नहीं है. ये तो कोवेलेंट कंपाउंड है. सो C6H12O6 डू नॉट डिसोसिएट इन वाटर, डू नॉट फॉर्म हाइड्रोनियम आयन्स. ऑल दो दे कंटेन हाइड्रोजन एटम्स, बट दीज हाइड्रोजन्स आर अनआयोनाइजेबल. दे डू नॉट डिसोसिएट, they do not form hydronium ions and that's why they do not show acidic character. Acidic character मतलब hydronium ions बनना चाहिए. समझा क्या सबको? किसी को भी नहीं आया, सिर्फ अरुण ने मैंने बोला. Yes. So they can dissociate, they can disperse, right? If it's not water, because in respiration they do get like decompose. You mean? Yeah, decompose. They can decompose, definitely. Decomposition and dissociation is absolutely different. Dissociation is formation of ions. Decomposition is decomposing or breaking up into smaller compounds. Okay, but not ionizing. They do not ionize. Okay, sir. Thank you, sir. अच्छा ये बताएगा बताएगी निहारिका. निहारिका, why should curd and other stuff, other sour food stuffs like lemon juice etc. not be kept in metal containers such as copper or brass vessels? So maybe because they can react. Why do they react? So because they have acidic content. Very good, because they are sour substances. Sour substances generally contain acid and acids, they do react with metals. Ye humne dekha hua hai. Acids react with metals to form metallic salts and hydrogen. Right? So that's why no foodstuffs containing acids are kept in metal containers. Remember this. This is a real life application. Okay, of this chapter. Janvi? Yes, sir. Why does dry HCl gas does not change the color of dry litmus paper? HCl भी dry है, litmus भी dry है. Color change नहीं होता है. HCl हालांकि acid है. Color change क्यों नहीं होता है? Five participants raised hands. Very good. Disappointing, Janvi. Manas? Yes, sir. क्या बोल रहे हो? कैसे होगा ये? क्यों नहीं होता ऐसा? सर, I guess अगर वो पेपर है तो सर वो जो एसिड है या फिर व्हाटएवर तो कंपाउंड तो उसको सर वो गीला होना चाहिए ना, ताकि वो पेपर पे क्यों रिएक्ट करे. Why? मैंने कल ही बताया था यार, क्या कर रहे हो तुम? नितिश सर, बिकॉज उसमें आयंस प्रोड्यूस नहीं. कौन से आयंस? द हाइड्रोजन आयन. हाइड्रोनियम. हाइड्रोनियम. हाइड्रोनियम आयंस कैसे प्रोड्यूस होते हैं? सर, जब भी उसको वाटर में डालते हैं. थोड़ा अच्छे से बोलो. When HCl gas, dry HCl gas comes in contact with water in any form,
whether it is in the form of wet litmus paper or whether you add directly water to dry HCl gas, it readily forms hydronium ions. And hydronium ions are responsible for the acidic behavior of any acid. So since dry hydrogen chloride gas does not contain any hydronium ions, it does not show any acidic behavior. So in the absence of hydronium ions, the acidic behavior is not exhibited, and that's why dry HCl gas does not change the color of dry litmus paper. Chalo, we are coming to the end of this class. Before I go today, I would like to torture some more people. Atharva, can you hear me? No. Gitika, why does an aqueous solution of an acid conduct electricity? Keep the mic near your mouth. Keep your I mouth. don't acids normally conduct electricity. Why? Why do acids conduct electricity? Aqueous solution of acid. Aqueous solution क्या होता है? या सॉल्यूशन ऑफ एसिड इन वाटर. सो मेरे पास एक बीकर है, इसमें है एसिड प्लस वाटर. तो कैन यू टेल मी व्हाट काइंड ऑफ पार्टिकल्स विल बी देयर विच विल बी वेरी गुड. H3O+ रहेगा इसमें बहुत सारा. एंड व्हाट एल्स? नॉन मेटालिक आयंस, या तो ये सल्फ्यूरिक एसिड है तो SO4-2-, या फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड है तो Cl-. राइट, तो पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस रहेंगे इस एक्वेस सॉल्यूशन में, एंड दे विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर द कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. समझ में आया? ओके. ठीक है, आई थिंक दैट्स इट. I've gone into great details of this part, this chapter, which was after a point unnecessary. ठीक है, but I think now you know acids very well. Basis में मुझे एक fluency चाहिए तुम सबसे, which I am not seeing generally in chemistry class. ठीक है, so धीरे धीरे करेंगे हम लोग. Now wait.